میں سائے گھلے ہیں شب کی طرح، میں کب اداس نہیں تھا مگر ناب کی طرح، کہ تجھ سے قوم کو توقعات ہیں بہت زیادہ، کہ تم بھی مایوس نہ کر دینا اور سب کی طرح بھائی ساڑھے نال لوگوں کے دیش کرو گے، لیگل اپنا کیش کرو گے، تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی بھائی، تبھی آئے گی بہتری، کیونکہ آپ تشریف لا رہے ہیں واسع چودھری۔ دیکھنے والوں، چاہنے والوں، آپ سب کو ہماری طرف سے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال چال ہے آپ لوگوں کے؟ سر ایز اٹ از، مطلب کوئی بہتری نہیں آئی ماشاءاللہ۔ سر پینٹ کیا پہنی ہے؟ اچھا اے پینٹ پا کے آ رہے تھے، رستے 6-7 لے لینا دے پیچھے لگ گئے، او کا سمجھ دے رہے تنگے رہ گئے۔ میرا خیال ہے آپ جم جاتے ہیں، وہیں سے ملتی ہے یہ۔ میں بھی جم جوائن کرنے لگا تھا۔ اچھا کیا ہوا؟ انہوں نے دروازہ نہیں کھولیا۔ پھر کیا ہوا؟ پھر انہوں نے دروازہ نہیں کھولیا۔ ماشاء اللہ دیکھو نا، ساڈے شہزادہ جم جانا ہے، سکس پیک بنا لے، گھر نہیں بنایا ہے۔ آج کل کے ینگسٹرز کا سٹائل ہے، آپ کو کیا پتا ہے اس بارے میں؟ سر آؤ مینو کی انہوں کہندے نے نہیں، آپ نہ آئیں۔ آپ یہ دیکھیں، یہ ینگسٹرز، یہ گھڑی دیکھیں، اس کے جوتے دیکھیں آپ، یہ ٹی شرٹ دیکھیں، ہیئر سٹائل دیکھیں۔ اے گھڑی بھی آج دی، یہ گھڑی میں کیمل شاہ دی پائی ہے۔ میں تو ان کے گھر والوں سے حیران ہوں، کیوں بھائی؟ بوٹ پواتا اپنا لینٹر نہیں پوایا۔ لو جی انہوں نے فیشن کیتا، کوئی بھی نہیں ہسیا۔ ذرا کھڑے ہونا موسن بھائی، میں اتنے آ کے ہساں تے آپ نے ہاسے نکل جان گے، جڑے میرا فیشن ہویا۔ کیا فیشن ہے آپ کا؟ تسی میری جوتی ویکھ کے ہس پاؤ گے۔ تیری جتی ویکھ کے نہیں ہسے، تیری غربت ویکھ کے ہسے۔ یار یہ کیا، تو تے ڈونلڈ ٹرمپ دا منڈا ہے نا؟ نہیں اتنا گنجا نہیں ہو سکتا۔ لیجیے پھر بلانا شروع کرتے ہیں اپنے آج کے مہمانوں کو، خاص طور پہ دونوں تشریف لے کر آئے ہیں کراچی سے۔ پہلی مہمان کو بلاتے ہیں، ایک ینگ ایکٹریس جو کہ بہت کم وقت کے اندر بہت زیادہ نام کما چکی ہیں، مقدس اور سنو چندہ سے ڈرامے آپ ان کو دیکھ چکے ہیں، پلیز ویلکم محترمہ اقرا عزیز۔ مہمان ہمارے بڑے ہی زبردست ہوسٹ، ایکٹر اور رائٹر، فلمیں بھی لکھتے ہیں، ڈرامے بھی لکھتے ہیں اور ڈرامے کرتے بھی ہیں اور ساتھ ساتھ شو بھی کرتے ہیں، آپ سب کے بہت فیوریٹ جناب یاسر حسین۔ ہمیشہ میل پہ شعر کہا، لیکن آج میرا شعر اقرا جی۔ ارے کیا بات ہے ارشاد۔ بے خودی بے سبب نہیں غالب، واہ، بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے، روز تصویروں میں دیکھتا تھا مگر آپ تو حقیقت میں اتنی پیاری ہیں۔ جی میرا شعر بھی تھوڑے تے ہی ہے پھر۔ اچھا جی، یار دی مینوں یاری چنگی، عشق دی اے بیماری چنگی۔ کیا بات ہے، واہ۔ یار دی مینوں یاری چنگی، عشق دی اے بیماری چنگی، جتیاں میرا مان نہیں رہندا، مینوں بازی ہاری چنگی۔ سر دیکھو نا، مثلا کڑی تے شیر، وہ بھی تے ساڈے مہمان نا، ظاہر ہے انہاں تے بھی ہونا چاہیدا۔ آپ بتائیں، میرا بھی کڑی تے ہی ہے یار۔ وہ بے وفائی کے چکروں میں مرنے سے بھی ڈرتی ہے۔ ارے واہ، کیا کہنے۔ وہ بے وفائی کے چکروں میں مرنے سے بھی ڈرتی ہے، فون میں بیلنس مجھ سے کروا کے کزنوں سے بات کرتی ہے۔ پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ آپ نے شو دیکھا ہوا ہے؟ میں نے بالکل دیکھا۔ تو آپ کے بڑوں نے آپ کو سمجھایا نہیں کہ یہاں نہیں آنا؟ کولیگز نے آپ کو بتایا اس کے بارے میں کہ یہاں پہ کیا کیسا شو ہوتا ہے؟ مجھے انہوں نے بتایا تھا، because he has been here twice. تو I asked him, I was like, میں پہلی دفعہ جا رہی ہوں، کیسا ایکسپیرینس رہے گا، کیا ہوگا، تو سجیسٹ می سم تھنگ کہ میں اپنی تھوڑی نا شیلڈ بنا کے لے کر جاؤں۔ میں نے بولا، پھر سوچا میں نے ضرورت ہی کیا ہے جب یہ ہے، تو یہ میرے بدلے کا سارا مزہ۔ یاسر بھائی ورگے منڈے نا اپنی محبوبہ نو کہہ رہے تھے، میں تم سے نہیں بولتا، اس مرتبہ تم نے عید پہ مجھے پینٹ کوٹ کیوں نہیں لے کے دیا؟ اس بیچارے نے بھی کچھ
कुछ बोला भी नहीं और आप लोग ये कह रहे हैं। बोला था कि पैंट कोट क्यों नहीं लेके दिया। बड़ी बुरी बात है यार। लेकिन माशाल्लाह अब है ही जान हमारे तो भाई भी है ना। हाँ हाँ। लेकिन एक गल दूसरी दाड़ी में फिल्म देखी हो कराची से लाहौर क्या आपने पिछले शो में देख ली थी? वेरी गुड। अच्छा माशाल्लाह। लेकिन तुम एक गल दस बगैर लिखन तो भी बंदा मेन रोल कर सकता है नहीं तो लोड वेडिंग देख लो जाके। सोबत का असर होता है। अगर मैं भी ऐसे लोगों में बैठ रहा हूँ तो मेरी फिल्म का स्क्रिप्ट भी जवानी फिर नहीं आनी जैसा हो सकता है। लॉर्ड वेडिंग से आप जवानी पे ले गए बात। अच्छा स्क्रिप्ट है ना सर। उन्होंने मुंह बोला था लॉर्ड वेडिंग की तरफ कि उसके अंदर वो भी हैं। आप वो देखे जाके आप क्या कर रहे हैं? साढ़े दो दिन नसीब की है तुसी लिखनी थे तुहानू काम मिलना है। आप इतनी हैं जितनी आप हैं। यू आर सो यंग। मेरी आपसे मुलाकात नहीं, मैंने आपको हमेशा टीवी पे देखा और शोज पे देखा। सरप्राइज कि आप तो इतनी छोटी बच्ची हैं। Yes. मतलब आप तो अभी चले मुझे ये बताएं आपने कितने अर्से पहले तक आप स्कूल में थी? छुट्टी हुई थी या नहीं? No, actually we like स्कूल में या कॉलेज तक? कॉलेज चले कर लें। थ्री इयर्स बैक तक आप कॉलेज में थी? जी थी मैं। तो आप उसके बाद सीधा इस इधर आ गई एक्टिंग करने? नहीं मैं सीधा इधर नहीं आई, मैंने 10th से स्टार्ट किया हुआ था। 10th से? इट्स बीन ऑलमोस्ट 6 इयर्स। इतना शौक था काम करने का, इतनी जल्दी शुरू कर दिया आप करना, क्यों? बिकॉज आई लव्ड इट। I once started it, मैंने टी वी सीज करना शुरू किए, मुझे अच्छा लगा, and then after 2 years I started doing dramas. I like you. मैं दोबारा repeat कर दूँ slow mo में। क्या कह रही थी आप English में? I started doing TV series. I love you too. वो कैसे गुजारनी है वो चाचू बताए। अच्छा साथ ही चोखे भी हो गए हो यासिर, बोलो कुछ तुम। चाचू आप ही कुछ बोलो। यासिर भाई वर्गे मुंडे ना सिर्फ मल्ले च जाके रात नूं ही कहंदे हुंदे टक टक जवानी फिर नहीं आनी लोड वेडिंग सबके टिकट्स सोल्ड आउट थे। आपने देखी? मैं तो गया था टिकट्स लेने लेकिन सोल्ड आउट था। इन्होंने गुस्से नहीं देखी कि मेरी किसी ने नहीं देखी, मम्मी नहीं देखनी। बेटे ऐसी बात नहीं है, वो अब अगली फिल्म बना रहा है फिर से लाहौर से कराची दोबारा होने लगी है। कराची से लाहौर 3 और मैं नहीं बना रहा, वजाहत बना रहा। नहीं लिख तो आप रहे हैं। लिखी मैंने है, लिख दी तो सर। हाँ, फिर यही बात तो लिख दी जिसने, बस उसकी हो गई यानी कि कराची। हाँ तो और क्या, कराची से लाहौर तीसरी बन रही है ना? हाँ बिल्कुल बन रही है। हकले तो नहीं है ना आप? सर वो हकला कैसे ठीक हो सकता है अगर वही फिल्म है तो? जैसे आप पिछले शो में भी ऐसे ही थे, इसमें भी ऐसे ही आप ठीक हुए। वो वैसे फिल्म लिख रहे हैं उसमें काफी रोल्स हैं, अगर आप जैसा हीरो ही नहीं है। आप को उन्होंने कहा फिल्म में काम करने के लिए? नहीं कहा इन्होंने? ये क्या बात हुई यार यासिर, इतनी आपकी दोस्ती है यार। मैंने बताया कि फिल्म वजाहत बना रहे हैं तो वो पूछे यार, इंसान कोई नाम तो सजेस्ट कर सकता है। यार कास्टिंग हो चुकी थी पिछले कोई दो तो तीन। नहीं जवाब दो तुम। तो जवाब ही दे रहा हूँ। और दो जवाब। हाँ ये क्या बात हुई, बड़े अफसोस की बात है। हो चुकी थी, कोई चांस नहीं इकरा का उस फिल्म में होने का। इकरा तो इससे ज्यादा बेहतर फिल्में करेगी। जैसा कि लॉर्ड वेडिंग। मगर इकरा अभी रिसेंटली आपका ड्रामा बड़ा एक आवाम में पसंद किया गया, सुनो चंदा। जी तो उसके अंदर चंदा आप थी या फिर फरहान भट्ट? मैं थी। अच्छा आप थी, तो आप इतनी शर्मा क्यों रही हैं? मतलब नहीं मैं ऐसे ही आपके सवाल को पहले अपने दिमाग में चला रही थी कि इसका जवाब क्या होना चाहिए। नहीं तो हाउ वाज द एक्सपीरियंस? बड़ा आवाम में तो, और आई एम हर्ड के उसका सीक्वल भी बन रहा है आई थिंक। यस इट्स इन राइटिंग। अरे वाह ये तो कमाल हो गया। यानी कि कितना अर्सा हो गया आपको टीवी पे काम करते हुए ड्रामास के अंदर? ड्रामास में इट्स बीन 3.5 इयर्स आई वुड से। अब इतनी एक कामयाबी मिलना शुरू हो गई है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के प्लेज भी आपके चल रहे हैं और साथ ही साथ आपकी फैन फॉलोइंग भी हम देख रहे हैं कोई सोशल मीडिया के ऊपर भी बड़ी एक कमाल फैन फॉलोइंग है और बड़ी एक्टिव हैं आप जी। इस पे खैर अलग एक कभी कभी आपके फैंस कुछ नाला भी हो जाते हैं आपसे तो, वो हर किसी के होते हैं। हर किसी आप सोशल मीडिया पे आए ना इस तरीके से आपके भी होंगे। मैं तो इसलिए नहीं आता कि नाराज ना हो जाए। एक्टर आप बहुत पक्की है माशाल्लाह, प्यारी भी है, ये तो मैं दिल से कह रहा हूँ। आपने इनका ड्रामा देखा सुनो चंदा? मैंने कुछ थोड़ा बहुत देखा।
क्यों पूरा क्यों नहीं देख रहे थे? मैं फॉलो नहीं कर पाया। फॉलो क्यों नहीं किया आपने बताएं? ड्रामा क्यों फॉलो करूं? तो किसको फॉलो कर रहे हैं आप? मैं किसी को फॉलो क्यों ना कर लूं, उससे बेहतर नहीं, टाइम नहीं मिला मुझे। तो आपने इनको शिकवा भी नहीं किया कि आप ड्रामा देखे मेरा भैया, आपकी क्या बात हुई? सबकी अपनी मर्जी। इन्होंने भी मेरा ड्रामा नहीं देखा होगा तो। हाँ, वैसे मैंने भी नहीं देखा। तो हमने एक दूसरे का काम नहीं देखा। अच्छा, मगर मैंने आपका ड्रामा देखा था। मेरा कौन सा ड्रामा देख लिया? बरात। 7 साल पहले की। 7 साल दे बेच भी ताड़े 9 शनाती कार्ड बन गए। मोहब्बत की अपनी अलग ही ज़बा है, न जाने ज़बा आज कल वो कहाँ है। हुए हैं कुछ ऐसे मोहब्बत के दावे के जैसे किसी का सियासी बयां है। वो आते ही कहते हैं पिज़्ज़ा मंगाओ कि मेहमान भी अब ना रहे बेज़ुबान। हाँ। थैंक यू एनीवे। ते कराची फिर ना बोली जाऊंगा। यस। 1000 और लेने मेरे पास ना है। वेलकम बैक टू मज़ाक रात। यासिर भाई, शायरी में दिलचस्पी है आपको? पढ़ने की हद तक आपकी तो बहुत ज्यादा है मेरे भाई। वो तो शायर है, है ना? वो तो खुद शायर है माशाल्लाह, खुद भी पोएट्री लिखते हैं, लिरिक्स लिखते हैं। मुझे बताएं ये शेर आपके सामने मैं एक नजर करने लगा हूं, इसका जरा देखिएगा क्या हालात हैं। ज़ुल्फ रातों सी है रंगत उजालों सी। वाह। ज़ुल्फ रातों सी है रंगत उजालों सी, पर तबीयत है वही भूलने वालों जैसी। गलत पढ़ा आपने पूरा शेर। क्या आप सही पढ़ दीजिए। ज़ुल्फ रातों सी है रंगत है उजालों जैसी, हाँ, और तबीयत है वही भूलने वालों जैसे। ये शेर आपने कहाँ सुना? फराज का शेर है, सबने सुना हुआ। माल शेर नहीं। इसका अगला शेर जो है वो है कि उनकी आंखों को कभी गौर से देखा है फराज, रोने वालों की तरह जागने वालों जैसे। हाय हाय हाय, कैसा लगा आपको ये शेर? बहुत अच्छा लगा। अच्छा, तो ये आपने कहाँ से सुना, आप बताएं? मैंने तो कहीं पढ़ा ये। अच्छा, कहाँ पढ़ा आपने? मैंने तो इंस्टाग्राम पे पढ़ा। आपने कहीं लिखा था यासिर भाई? मैंने लिखा था जी। लिखा होगा कहाँ? लिखा होगा इंस्टाग्राम पे लिख दिया होगा। नहीं, कहाँ लिख दिया होगा इंस्टाग्राम पे? कितने मुझे नहीं पता। आप यानी कि इस तरह के शेर लिख देते हैं और आपको याद भी नहीं रहता कि आप कहाँ लिखते हैं? किसी तस्वीर पे लिखा होगा। अच्छी तस्वीर। किसकी तस्वीर पे? अपनी तस्वीर पे। मुझे नहीं याद। आपको कहीं लगता है आपने पढ़ा हुआ ये शेर? नहीं, इसमें आपको लगे लिखने वाले के जज्बात नजर आए? मैंने सिर्फ अपने स्कूल की हद तक शेर और शायरी पढ़ी। हाँ। थी जब पढ़ी। मगर ऐसा शेर आपको कैसा लगा सुनने में, अगर कोई आपके लिए शेर कहे? मेरा इंस्टाग्राम कोई और हैंडल करता है। कौन हैंडल करता है, वो कौन है? मेरे मैनेजर। मैनेजर आपका क्या क्या करता रहता है आपको पता है? नहीं, आपकी नाक के नीचे वो क्या क्या कर रहा है आपको नहीं पता? आपको पता ही नहीं? आपको किस तस्वीर के नीचे कौन सा शेर लिख रहा नहीं पता आपको? बाद में पता चल जाता है, लेकिन फिर आप उसे डिलीट नहीं कर सकते। सकते हैं ऐसे। ये आज तेंज लगता तिन्ने पैना देर बा कठियां हुई हैं। ऐसे मैं आपकी याद के लिए करा चलूं, आपने किसी खातून की तस्वीर के नीचे ये शेर लिखा था? गलती हो गई थी वास्तव में। आपने लिखा या आपके? नहीं, शेर लिखा तो मैंने खुद लिखा। शेर आपने खुद लिखा है ना? हाँ जी। तो किस खातून की तस्वीर के नीचे लिखा? यार मुझे नहीं याद आ रहा, मैं कैसे आपको। कितनी खातून की तस्वीरों के नीचे शेर लिखते हैं? यार जिसकी तस्वीर अच्छी लगी उस पर लिख दिया होगा। अमूमन किसकी तस्वीरों के नीचे शेर लिखते हैं? मैं अपने दोस्तों की तस्वीरों के। आपकी तस्वीर पे कभी किसी ने इस तरह का शेर लिखा? नहीं, मुझे याद नहीं पड़ता, मैं इतने कमेंट्स नहीं पढ़ती। आप कमेंट्स नहीं पढ़ती? इतने ज्यादा नहीं पढ़ती, बिकॉज बहुत सारे होते हैं ना अल्हम्दुलिल्लाह। आपके किसी दोस्त ने ऐसा शेर लिखा आपकी तस्वीर पे? अभी तक मेरी नजर से नहीं गुजरा। अभी शो के बाद मैं देखती हूँ फोन पे आपकी इतनी रिसर्च। भी पाई तेरा शेर जाया होगा। मगर वैसे यासिर, आपकी शादी हो चुकी है? नहीं। मंगनी? नहीं। कोई चांस मंगनी का किसी चीज का भी? जिस तरह के शेर लिख रहे नहीं होनी है ना दी। काम वाम कर लें फिर कुछ करेंगे यार। काम कितना काम और करना है? कितना काम? मैंने गिन के 2 फिल्में की है और इतना माशाल्लाह शोज करते हैं और एक सीरियल। इतने बड़े हो गए हो बेटे, तो कुछ करो ना, मतलब क्या की कर रहे हो? जिस्म पे टैटू बना रहे हो और की कर रहे हो? टैटू का बड़ा शौक है। आपको कैसे पता है? इंडिया जी मलका शरावत ने तो पाकिस्तान जी यासिर भाई ने। क्या ये सच कह रहे हैं? शौक नहीं, मेरे पास मेरे टैटूज हैं। इसको क्यों पता है? एक बार इन्होंने नहर के नंदे देखा सी। इसको क्या पता? दोस्ती दस देते नहीं, इसको क्या पता? मैं भी मामूलू जिमी का मुंडा, मैनू पता लग गया। मैंने एक और चीज सुनी है कि आप जब परफॉर्म करती है तो कभी कभी उसके बाद आप रो भी पड़ती हैं। कभी ऐसा होता है कि आपने डांस किया शो के अंदर उसके बाद आप रो पड़ी? कभी तो आप ऐसे बोल रहे हैं जैसे मैं कुछ 10 परफॉर्मेंसेस कर चुकी हूँ। अच्छा, एक बार ही क्यों रो पड़ी? हाँ, क्यों रो क्यों पड़ी आप? बिकॉज आई हैड नो आइडिया, पहली परफॉर्मेंस थी तो मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था। डांस करते याद आ गया, पता नहीं प्रोड्यूसर ने पैसे देने के नहीं देने।
How you doing, bro? Good, how are you? You know what happened? What happened? Lahore has given me a lots of love. Okay. But Lahore have not given me lots of money. Well. So that's why I'm going to Karachi. Really? Yeah, main utthe koi apna show shuru karna chahna. Apna show? Yes, utthe kise TV de channel te. Kya show? ਉਥੋਂ ਮੈਂ ਲੋਨ ਲੈ ਕੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਸ਼ੋਅ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਾਂਗਾ ਆਫਟਰ ਲੋਨ ਸ਼ੋਅ ਵਿਦ ਫੈਬਲਸ ਜੌਨ ਵਾਹ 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 ਸੱਚੇ ਜਾਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੰਟੈਕਟ ਦੇ ਦਿਓ ਤੇ ਨਾਲ 700 ਰੁਪਏ ਦੇ ਦਿਓ ਕੰਟੈਕਟ ਮੈਂ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹਾਂ 700 ਰੁਪਏ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਥੋਂ ਪੂਰਾ ਕਰਾਂ ਹਾਏ कॉन्टैक्ट से पूरा कर रहे हैं ना मगर ज़्यादा इम्पोर्टेंट तुम्हारे लिए बात यह है कि तुम शो कैसे करना है कराची ऐसे शहर में तुम पहली दफा जा रहे हो तो यू नीड टू हैव अ लोकल कॉन्टैक्ट ओवर देयर दैट्स व्हाई समवन हु कैन टेल यू हाउ टू कंडक्ट अ शो ओके दिस इज गुड फॉर मी या सो व्हाई डोंट यू टॉक टू द जेंटलमैन ओवर हियर ही हैज गॉट हिज ओन शो मिस्टर यासिर हुसैन मैं तो शो छोड़ के उकाड़े शिफ्ट हो गया हूं पिछले साल उकाड़े उन्होंने शो करना कि ले ले लेन जाना Both these people are from Karachi. Yeah. Iqra Aziz, she is an actor, and then Yasir Hussain is an actor, writer, host. It's very good, but 700 rupees is zaruri nahi. Ye mujhse le le 700. Oye, oye. 1000 rupees. Yeah. Aaj to bina guy mil gaye. This is a good guy. Yeah. Milde ne, milde ne. ਤੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਨਾ ਕਿ ਯਾਸਰ ਭਾਈ ਨੂੰ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਨੀਵੇ ਤੇ ਕਰਾਚੀ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗਾ ਯੈਸ 1000 ਔਰ ਲੈ ਲੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਾ ਆਏ ਦਿਓ ਯਾਰ ਮੈਂ ਸਟਨ ਅਬਾਜੀ ਉਹ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਇਜ਼ ਐਨ ਐਕਟਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਦੀ ਅਬੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਬੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਚਲਤੇ ਤਾਂ ਹੈ ਬੱਚੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮੇਨ ਟੀਵੀ ਸੀਰੀਅਲਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਐਕਟਰ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾਲ ਕੋ ਹੋਸਟ ਰੱਖ ਲਾਂਗਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਇਹ ਸੋਚ ਰਹੇ ਮੈਨੇ ਕੌਨ ਸੇ ਗੁਨਾਹ ਕੀਏ ਤੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਹੋਸਟ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਐਕਸਕਲੂਸਿਵ ਫੇਸ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਹੋਸਟਿੰਗ ਮੇ ਕੋਈ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਹਨ ਨਹੀਂ ਤਜਰਬੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਜਿਹੜੇ ਫਿਲਮਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਐਕਟ ਤਜਰਬਾ ਓਏ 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 You know, practice makes man perfect. Exactly. Holy, holy, tajarba te ho hi janda. Let me, main tonu ek gaana sunana. Please. Let me. Main ji. Gaana sunana hai. Dhun banai hai. Achcha ji. Dhun te main pehle bhi bariyan banai hai na. Dhun. But this is new dhun. Ji. Thank you. Nahin, lyrics se de purane ne. Achcha, okay. But dhun main banai. Dhun nahi hai. Okay. Tusi mera saath dena. Tusi itta phadoniyan nu. दिल के अफसाने निगाहों की जुबान तक पहुंचे बात चलने के लिए अब देखें कहां तक पहुंचे चल बात सुन ये धुन तेरी है मैं चोरी की थी मान लेना चाहिए जेडी गल सही है झूठ नहीं बोलना चाहिए भाई झूठ बोलोगे तो ऐसे हो जाओगे सोशल मीडिया के मामले में इतना ज्यादा एक्सपर्ट नहीं हूं मगर मेरे जो आज के मेहमान हैं वो बड़े एक्सपर्ट लोग हैं ओ माशाल्लाह प्रोग्राम छोड़ के शादी हाल बना ले वेलकम बैक टू मजाक रात यासिर भाई सुना है आप एक किसी ड्रामे के अंदर एक विलन का रोल भी कर रहे हैं यार हाँ जी वो एक ड्रामा है बांदी एकदम आपके ना विलन कैसे नजर आ गया डायरेक्टर को प्रोड्यूसर को नजर आया फिर डायरेक्टर को नजर आया और वो राइटर बहुत अच्छी है आसमान नबीलों ने लिखा बहुत अच्छा है और अहमद कामरान डायरेक्टर बहुत ही जबरदस्त था उसमें आपके बाल चाल भी मैंने नोटिस के लंबे और दाढ़ी भी बड़ी आगे दाढ़ी और बाल बड़े किए थे मैंने उसके लिए ये तो बड़ी जबरदस्त उसमें आपके साथ कौन है काम कर रहे उसमें एमन और मुनीब हैं और अच्छा। हिना दिलपजीर हैं तो काफी जबरदस्त लग रहा है मुझे तो ड्रामा देखिए इंशाल्लाह तो आप क्यों मुस्कुरा क्यों रहे हैं खुद ही हंसी जा रहे हैं यार आप विलन आप क्यों हंस रहे हैं मुझे देख के मैं तो आपको मुस्कुरा के बात कर रहा हूँ ना पर आप क्यों अपने ड्रामा किया मैंने चोरी किया हाँ किराई है और मेरे दिल में ये बहुत अजीज हैं ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है आई एम श्योर इकरा का इकरा आपका तो अभी कोई प्रोग्राम नहीं है ना बहुत दूर दूर तक कोई शादी वादी का नहीं है चले ये बता दें ताकि इनका तो मैं बिल्कुल दिल तोड़ दूं ना कि आपके जहन में कोई खाका हो कि किस किस्म का कोई एक होगा शख्स कोई है इमेजरी आपके जहन में आप में से तो वो बिल्कुल भी नहीं है कोई ये देखो हम में से नहीं है नहीं चल भैन मेरी इसी तरह रिश्ता लगा
मगर वैसे क्या कोई इमेजरी है आपके जहन में? No. जो गलतियां आप लोगों से हुई आप चाहते सब करें? नहीं, नो, नेवर, नो, नेवर, एवर, नॉट नेवर. स्मार्ट लड़का है ये. अच्छा, देखें स्मार्ट है. तो कैसा मुझसे इंसान होना चाहिए? चलो जो आपको बता दें, जरा इनको खुल के बता दें कि आपको कैसा चाहिए. आज यार मैं स्पेशल आया. अच्छा यार, तुसी देखो कि किन्नी मेरी पहचान है. हर बंदा तो मैंने पहचानदा. क्या बात, मियां अफजल और निर्गोली दे चौक ते कितना लोग मैंने कहते हाय बाय. ऑफिशियल प्रोग्राम में मैं चला जावा ना, सारे अफसर मैंने कहते हेलो हाउ आर यू. लेकिन यार मैं इंस्टाग्राम पे है ही नहीं. हाय हाय यार, सोशल एक्टिविटी तो मेरी है ही नहीं. हाय हाय यार, मैं चाहना सोशल मीडिया तो मैं मशहूर हो जावा. मैनू किसी तरीके तुसी सोशल मीडिया क्वीन बना दियो यार. हैं क्वीन? मायरा खान है जिस तरह की मशहूर है. हां बड़े मशहूर ने लोग. हां मैनू यार अकाउंट बना के दियो. ओके ऐसा अकाउंट होवे इन्ने मेरे फॉलोवर होण, लोग मेरे पीछे होण, मेरे मगर पुलिस लग जावे, इश्तियारी करार दे दित्ता जावे, मेरा पासपोर्ट ईसीएल च पा दे, ओ तौबा, मैं छित्तर मारा. बाकी गल्लां दा तो नहीं पता, तुहाडी आखरी ख्वाहिश पूरी कर देने आं. नहीं मगर तेरे सिर ते पहले भी लोगों ने पूरी की होगी. बात सुने यार, सोशल मीडिया की गल है यार. आई डोंट हैव द एक्सपर्टीज फॉर दिस. अच्छा जी, मैं सोशल मीडिया के मामले में इतना ज्यादा एक्सपर्ट नहीं हूँ, मगर मेरे जो आज के मेहमान है वो बड़े एक्सपर्ट लोग हैं. माशाल्लाह, प्रोग्राम छोड़ के शादी हाल बना ले यार. भाई दोनों मेहमान आए हुए हैं. अपना बच्ची अपना इकरा अजीज ने. yes. जी. वो सोशल मीडिया तो बड़ी एक्टिव ने. हाँ ना मां, चलो तोड़े ते मैं बड़े प्रोग्राम देखे ने छोटे टीवी च. छोटे टीवी? हाँ मैं सर, बड़े ना दे सीरियल होंगे ना इस बच्ची दे अपना. हाँ ना मैंने उन्होंने नाम नहीं याद आ रहा है. चंदा देखा होगा. सुनो चंदा. yes. मैं कहना जी ऐसा काम इस बच्ची ने किया है कि सज्जे खब्बे जिन्हें भी अदाकार सन नजर नहीं आन देते. घर वालों को पता है? जी पता है, सपोर्ट करते हैं पूरा. माशाल्लाह, ये अपना कोई बिराट ड्राइवर रखना सी, इन्हें क्यों रखे ने? उसका दोस्त है वो. अरे वो नहीं, नहीं अच्छा है, उतार के देख. अगर दोस्त ड्राइवर होवे ना जी तो बड़ा फायदा होगा. अरे वो ड्राइवर नहीं है नरगोली. नहीं नहीं मैं हूँ ड्राइवर, अभी मैं ही लेके आया हूँ गाड़ी में. ओह सॉरी सॉरी सॉरी. आप बजेगा बैंड? अरे यार कमाल फनकार है मान से. ना कौन है? मैं क्या कि मेरे को गलत फहमी ना हो जावे, यासर हुसैन साहब. yes. मैं कहना सर दो तीन फिल्म दितियां. क्यों दितियां? ऑडियंस को दी है? नहीं नहीं मतलब आप रिलीज कर दे, उत्ते किसी और का नाम लिखा है. अरे यार लिखता है वो भाई. मैंने लिखा भी आप, माशाल्लाह इन्होंने बनाई भी आप, हीरो भी आप, वेखी भी आप. जी नहीं हमने भी देखी. नहीं नहीं आप भी तो वेखी होनी ना. हाँ ना. तो फिर की बात है सोचा? मैंने कहा ठीक नहीं हुआ, अगली दफा ठीक करेंगे, इसलिए अब नहीं बना. अगर तुमने बात पूछनी है सोशल एकेडमी, नहीं है सोशल मीडिया. पूछ लो. मैं कहना भी बस मेरा अकाउंट है जारी होवे ते मोटी गौन मोटी गौन मोटी गौन आने शुरू हो जाए. मोटी गौनी मोटी गौन. ये पूछो ना कि कोई तरीका बताए जिससे मेरे फॉलोअर्स बढ़ सके, मैं क्या ऐसा करूं? आ कोई तरीका दसो लोग मेरे पीछे पै जाए. वो अपने में लजो साइकिल चुक ला. अरे नहीं रुक जा यार, पता जान ले उसे. कह रहे जिम्मे मैं नहीं करी चुके यार. आप बताए कोई, डू यू हैव एनी वे? आप जो जोक्स कर रहे हैं इसकी वीडियोस डाल दें, आपके बहुत सारे फॉलोअर्स आएंगे इंस्टाग्राम पर. और आपको पता नहीं आपके पहले भी बहुत है. मेरा क्वेश्चन है वे भी किनु किनु फॉलो करा? इनको फॉलो करें, मुझे फॉलो करें. जो लाल कपड़े पा गए उन्होंने फॉलो करो. सर मैं आपकी बात ना तस्लीम कर भी लूं. हाँ. जी मैंने ना एक दफा पहले एक लड़की को फॉलो किया. अच्छा मल्ले वाले वो छित्तर मार. तो वैसे थोड़ी फॉलो करना है. सर मैं घर तक गया. इंस्टाग्राम पे फॉलो करना होता है, आपने प्रैक्टिकली फॉलो नहीं करना. इंस्टाग्राम में जिके में बढ़ के मैं पीछे जाऊँ. जिस तरह तू नाली च नहीं बढ़ जाना भाई. वो एक दो बारी की गाली तू गाली बना ली.
ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਣਾ ਅਕਾਊਂਟ ਇਹ ਇਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਚਾਰ ਮੂਲਾ ਪੇਜ ਕਰ ਦੇ ਯਾਰ ਓ ਯਾਰ ਐਪ ਹੈ ਉਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਅੱਛਾ ਐਪ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਬਣਾਏ ਨੇ ਉਹਨੇ ਵੀ ਓਏ ਐਪ ਨਹੀਂ ਓਏ ਐਪ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਭਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੇਣੀ ਮੈਂ ਕੁੰਡੀ ਖੜਕਾ ਨਾ ਆਪ ਹੀ ਆ ਜਾਏਗਾ ਯਾਰ ਆਪ ਨਾ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਖਿੱਚ ਲੈ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਐਪ ਬਣਾ ਦੂੰਗਾ ਆਪ ਉਸ ਪੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਦੀਜੀਏ ਹਾਂ ਕਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਖਾਇਸ਼ ਕੀ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਆਪਕੇ ਬਹੁਤ ਫਾਲੋਅਰਸ ਆ ਜਾਣਗੇ ਯਾਸਰ ਬਾਈ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਬਣਾਵਾਂ ਅੱਛਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਅਚਾਨਕ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਬਣਾਵਾਂ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਣਾਣਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਨਾ ਜੀ ਇਹ ਮੈਂ ਹਾਂ ਭਿੰਡੀ ਕੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੈਂ ਲੇਡੀ ਫਿੰਗਰ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਕਿਆ ਕਹਤੇ ਹੈ ਹਾਨੀਆ ਮਾਇਆ ਸੱਜਲ ویلکم بیک ٹو مذاق رات جی عجیب و غریب کیا ہے بات جی یہ خبر ہے چین سے جہاں پہ چین کے ایک شہری نے اپنے ناک کے صرف ایک نتنے سے 30 سیکنڈ میں 12 ٹائر ٹیوب میں ہوا بھر کے عالمی ریکارڈ قائم کر لیا ویسے واسے بھائی اس بندے نے ناک کا کیا استعمال کیا اگر وہ بندہ پاکستان آ جائے نا تو بسنت تے بڑا کام آئے وہ کی لوکاں نے کہنا یار تھوڑی جی ہوا تے چھڈی ویسے صحیح بات ہے سر پاکستان آ کے اگر ٹائر پنچر کی دکان کھول لے مشین لینے کی ضرورت ہی نہیں ناک سے ہی ٹائروں میں ہوا بھرتا ہے چوئی صاحب اگر ناک نہ ہوا بھر دے ہوندے نا تے انہوں نے تو ویلے ہی نہیں سی رہنا تو فوراً سٹارٹ کرتے ہیں گیم کو لیڈیز فرسٹ کے اصول کے مطابق یاسر حسین صاحب سر یہ نہیں میں اس کو بتا رہا ہوں کہ اس لیے میں آپ کی پہلے مفت کا لافٹر دے دیا یہ بتائیے اقرا ان میں سے کس کا فون آئے تو آپ فوراً اٹھا لیں گی کس کا فون آئے تو آپ میسج پہ جواب دے دیں گی اور کس کا فون آئے تو آپ نہ میسج پہ جواب دیں گی نہ اٹھائیں گی بلکہ اپنا فون بند کر کے سائڈ پہ رکھ دیں گی جو آپشنز آپ کے پاس ہیں وہ ہیں علی ظفر ہمایوں سعید اور فواد خان تو کس کا فون آئے تو آپ فوراً اٹھا لیں گی فواد خان کس کا فون ہے تو میسج پہ جواب دیں گے ہمایوں سے اور کس کا فون ہے تو فون کاٹ کر سائٹ پہ رکھ دیں علی ظفر علی ظفر آپ کا فون جو ہے وہ بند کر کے سائٹ پہ رکھ دیں گی اگر کبھی کال آئی تو یہ بتائیے آپ ایک گاڑی میں ایک اوارڈ شو پہ جا رہی ہیں آپ گاڑی خود ڈرائیو کر رہی ہیں یا جن کو آپ اوارڈ شو پہ لے کے جائیں گی ان میں سے وہ کون ہوں گے آپشنز آپ کے پاس ہیں ہانیہ عامر سہائے علی ابڑو ماورا حسین اور نوین وقار سہائے ہانیہ ماورا یہ چار خواتین بیٹھ سکتی ہیں ان کی گاڑی میں نوین وقار کو نہیں بٹھائیں گی آپ کیا چاہ رہے ہیں ہمیں وارڈ فنکشن پہ جا رہے ہیں یا کیا مطلب W11 بس ہے یہ بتائیے ان میں سے کون اچھا ہے کون بہت اچھا ہے اور کس کے بارے میں کہیں گے کہ چلے کوئی اور بات کریں آپشنز آپ کے پاس ہیں ماریا بی نومی انصاری ایچ ایس وائی تو کون ان میں سے بہت اچھا ہے ماریا بی کون ان میں سے اچھا ہے ایچ ایس وائی اور کس کے بارے میں کہیں گے کہ چلو کوئی اور بات ایک ہی بچا ہے نومی نومی انصاری کے بارے میں آپ کہیں گی کہ چلو کوئی اور بات کریں یہ بتائیے میڈم دو پنجاب جان رہا تھا دیکھو تین آپ کو نام دے رہا ہوں اور تین کیٹیگریز ہیں کیٹیگریز ہیں اگنور میری اینڈ فرینڈ زون تو آپ نے تین ناموں کو پلیس کرنا ہے ان کیٹیگریز میں نام آپ کے پاس ہیں احد رضا میر حمزہ عباسی اور شہریار منور تو یہ بتائیے ان میں سے اگنور میں کون ہے پہلے شہریار فرینڈ میں کون ہے احد میری میں کون ہے حمزہ حمزہ علی عباسی میری میں ہیں فرینڈ کے اندر احد رضا میر اور اگنور ہو رہے ہیں شہریار منور یہ بتائیے ان میں سے کس کے ساتھ ایک سال میں کام کرنا چاہیے کس کے ساتھ دو سال میں اور کس کے ساتھ کام نہ بھی کرے تو کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا تین ڈائریکٹرز آپ کے پاس آپشن ہیں آپشن ہے ندیم بیگ نبیل قریشی اور عاصم رضا تو کس کے ساتھ ایک سال میں کام کرنا چاہیں گی نبیل قریشی ہے دو سال میں کس کے ساتھ عاصم رضا اور کس کے ساتھ کام نہ بھی کرے تو فرق نہیں پڑتا ندیم بیگ ندیم بیگ آپ ہیں وہ ڈائریکٹر جن کے ساتھ کام نہ بھی کرے تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا تو تسی انہاں دے گھر جا کے دس ڈوبتی کشتی میں سوار ہیں اور دو لائف جیکٹس ہیں ایک لائف جیکٹ آپ نے خود پہن لی ہے دوسری آپ کسی اور کو دے سکتی ہیں وہ دوسری لائف جیکٹ دے کر آپ کس کی جان بچانا چاہیں گی وہ ہیں فہد مصطفیٰ اور احد رضا میر میں احد کو بچا لوں گی احد رضا میر کو آپ بچائیں گی یا فہد مصطفیٰ آپ کو انہوں نے اب آپ پکا گھر جا کے بتا دیں اسے میں وہاں پہ بالکل نہیں یہی بتا دیتا ہوں کہ احد رضا میر جو ہیں ان کو بچایا انہوں نے فہد مصطفیٰ آپ جو ہیں آپ ڈوبیں گے آپ کو لائف جیکٹ اقرا عزیز نہیں دینا چاہتی لائف از ٹف کیا ہو سکتا ہے یہ بتائیے ایک چیئر لفٹ پہ آپ 14 گھنٹے کے لیے پھنس گئی ہیں دو پہاڑوں کے درمیان میں چیئر لفٹ رک گئی ہے ان میں سے کس کو اپنے ساتھ بٹھانا چاہیں گی آپ چیئر لفٹ اتنی ٹف سچویشنز کیوں دے رہے ہیں آپ مجھے کیوں میری زندگی میں اتنے مسئلے آ رہے ہیں میں کام نہیں کر رہی تھائی لینڈ میں گئی ہوئی ہیں ابھی آپ وہاں سیلفی بھی لیں گی ٹھیک ہے تو اب وہاں پہ ہیں اور یہ بتائیے کس کو اپنے ساتھ چیئر لفٹ پہ پھنسا ہوا دیکھنا چاہیں گی آپ آپشنز آپ کے پاس ہیں مولانا فضل الرحمان اور قائم علی شاہ
मुझे आइडिया इतना ज्यादा नहीं है तो मैं काम करूंगी कि डू वी हैव एनी अदर ऑप्शन. नो वी ओनली हैव दीस टू. वी ओनली हैव दीस टू. अगेन टफ. हां जनरल नॉलेज आपके पास. जनरल नॉलेज में बिल्कुल नहीं जाऊंगी. आई एम वेरी बैड. अच्छा ठीक है. हां कायम अली शाह. कायम अली शाह बहुत सारी तालियां इनके लिए. जी तो यासिर भाई किसके साथ एक साल में काम करना है, किसके साथ दो साल में काम करना है और किसके साथ काम ना भी करे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको. ऑप्शंस हैं माहिरा खान, सोनिया हुसैन और महविश हयात. किसके साथ एक साल में? महविश हयात. ओए होए. किसके साथ दो साल में? माहिरा. किसके साथ काम ना करे तो कोई फर्क नहीं पड़ा? सोनिया, क्योंकि मैंने किया है उसके साथ काम. सोनिया हुसैन आपके साथ काम ना भी करे तो कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि आपके साथ काम किया है इसलिए वो एक्सपीरियंस दोबारा नहीं करना चाहते. न जाने क्या एक्सपीरियंस हुआ. इनमें से किसका फोन आए तो फौरन उठाएंगे, किसका फोन आए तो मैसेज पे जवाब देंगे और किसका फोन आए तो फोन काट कर आप साइड पे ही रख देंगे. ऑप्शंस आपके पास हैं माया अली, सज्जल अली और हानिया आमिर. तो किसका फोन आए तो फौरन उठाएंगे. यार ये टफ है वैसे का. तो जनरल नॉलेज आपकी. जनरल नॉलेज. भिंडी को इंग्लिश में लेडी फिंगर के अलावा क्या कहते हैं? हानिया माया सज्जल. हानिया का फोन फौरन, माया का फोन मैसेज पे है और सज्जल है वो जिनका फोन आया तो काट दिया जाएगा. वाह वाह वाह. सर गाड़ी खुद ड्राइव कर रहे हैं. आप बैठ गए हैं गाड़ी के अंदर और चार लोग आपने डिसाइड करने हैं कि आपके साथ गाड़ी में बैठें. तो ये बताइए कि वो कौन से चार लोग होंगे. और ऑप्शंस आपके पास हैं आसिम अजहर, असद, शान, हुमायूं सईद और फवाद खान. जनरल नॉलेज. जनरल नॉलेज में फिर से अगे तो तुम फ्रिज नाम हुई सी ना. सर ये बताइए WWW किस चीज का मुखफ्फिफ है? असद सिद्दीकी को निकाल के बाकी चारों को लेके जाऊंगा. असद सिद्दीकी आप हैं वो दोस्त जिनको गाड़ी से बाहर निकाल दिया गया है. तीन कैटेगरीज इग्नोर, मैरी और फ्रेंड जोन. ये बताइए कौन होंगे वो तीन नाम और किस कैटेगरी में जाएंगे. नाम आपके पास है मायरा खान, सबा कमर और इकरा अजीज. तो बताइए इनमें से कौन है पहले. इकरा के सवालों में तो मेरा नाम नहीं था, मेरे सवाल में इकरा का नाम क्यों आया? क्योंकि इसलिए मैं होस्ट हूँ. नहीं नहीं. तो सर बताइए पहले मैरी जोन में कौन? मायरा खान. मायरा खान मैरी जोन में है. फ्रेंड जोन में कौन है? सबा कमर. और इग्नोर जोन में कौन है? इकरा अजीज. इकरा अजीज को इग्नोर कर दिया गया है. दो लाइफ जैकेट्स, एक आपने पहन ली, दूसरी आप किसी और को दे सकते हैं. वो दूसरी लाइफ जैकेट देकर आप इनमें से किसकी जान बचाना चाहेंगे? हुमायूं सईद और शान. हुमायूं सईद को बचाऊंगा मैं. हुमायूं सईद से मेरी बहुत दोस्ती है, मतलब बहुत मजे की गपशप लगती है. हम जब हुमायूं सईद के साथ बहुत ज्यादा दोस्ती है, उनसे बहुत मजे की गपशप लगती है, इसलिए लाइफ जैकेट उनको दी. जिनको लाइफ जैकेट नहीं दी वो है शान साहब, जिनके साथ इन्होंने फिल्म अर्थ के अंदर काम किया था. अब हम सोच सकते हैं कि गपशप मजे की थी और दोस्ती हुई कि नहीं हुई, इसका जवाब इन्होंने खुद ही दे दिया. ये बताइए चेयर लिफ्ट पे फंसने लगे हैं आप भी 13-14 घंटे के लिए, किसके साथ आप चेयर लिफ्ट के ऊपर फंसना चाहेंगे? ऑप्शंस आपके पास हैं मलिका शरावत और सनी लियोन. जनरल नॉलेज. ये बताइए इमरान खान साहब की टेस्ट क्रिकेट में कितनी विकेटें हैं? मलिका शरावत. बहुत सारी तालियां. इकरा थैंक यू सो मच एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर करियर. हम उम्मीद करते हैं कि आप और भी आगे जाएं और हो सके और अगर मैनेज कर सकें तो आपने थोड़ा सा बेटे बड़ा जरूर होना है. मैं जरूर कोशिश करूंगी. यासिर थैंक यू सो मच फॉर बीइंग सच अ ग्रेट स्पोर्ट. एक बहुत जबरदस्त आपको दिमाग और दिल चाहिए होता है तंज़ो मज़ाक को बर्दाश्त करने के लिए, जो कि इस लड़के के पास माशाल्लाह अल्लाह ने बहुत कसरत के अंदर दिया है.